क्या आपको बार बार छींक आती है, नाक बहना या सांस लेने में दिक्कत होती है? तो इसका आसान इलाज जान ले। आज बात करेंगे फेक्सोफेनाडिन और मोंटेलुकास्ट की, जो एक एलर्जी और अस्थमा में बहुत काम आने वाली दवाइयाँ हैं। बात करेंगे फेक्सोफेनाडिन की, तो यह एक एंटीहिस्टामिन दवा है जो एलर्जी के लक्षण जैसे छींक आना, खुजली होना और नाक बहना जल्दी कंट्रोल करता है। और मोंटेलुकास्ट की बात करेंगे तो ये आपके फेफड़ों की सूजन कम करता है और सांस को आसान बनाता है, यानी कि सांस लेने में जो कठिनाइयाँ होती है उसको ठीक करता है। ये डस्ट पॉल्यूशन या मौसम बदलने से होने वाली एलर्जी में ये कॉम्बिनेशन काफ़ी असरदार माना जाता है। लेकिन याद रखें, ये दवाइयाँ डॉक्टर की सलाह से ही ले, खुद से नहीं ले। ऐसे हेल्थ से जुड़ी जानकारी के लिए अभी फॉलो करें और वीडियो को शेयर ज़रूर करें।